सबसे पहले हम एक गोल सा सर्कल बनाएंगे, बहुत ही लाइट पेंसिल चलाते हुए गोल सा सर्कल बनाएंगे। ये हमारे हेलो किटी का फेस है। इसमें ऊपर की तरफ उसके दो कान बनेंगे, बिल्कुल सेंटर में इसकी टू स्मॉल सर्कल, नोज के लिए ओवल, हेलो किटी की बो बनाने के लिए एक सर्कल यहाँ बनाएंगे इसके फेस के में, क्या आधा सर्कल बीच की सारी लाइन्स रब कर देंगे। हेलो किटी की मूंछ बनाने के लिए तीन लाइंस बनाएंगे, हल्की सी कर्व लाइन होगी। फेस के साइड से सेंटर के थोड़ा सा साइड से हल्की सी कर्व लाइन लेते हुए नीचे तक लेके आएंगे, बिल्कुल सेम ऐसी ही यहाँ पर भी हम कर्व लाइन लेते हुए नीचे तक लेके आएंगे। इस कर्व लाइन के सेंटर से थोड़ा सा नीचे एक लाइन दोनों उसको ज्वाइन करेंगे हल्का सा कर्व करते हुए। इसका सेंटर का पॉइंट, ये वाला पॉइंट यहाँ पर पिन अप कर लेंगे टिक लगा के, यहाँ पर सीधी लाइन बना के तो राउंड लाइन से क्लोज कर देंगे। फेस और जहाँ नीचे की लाइन जुड़ी है वहाँ से इसका हाथ बनाएंगे और इसको राउंड करते हुए मिक्स कर देंगे यहाँ पर क्लोज। बिल्कुल सेम तरीके से यहाँ पर भी देखो, यहाँ से सेम लाइन लेते हुए यहाँ पर हाथ लेंगे, यहाँ पर टच करेंगे, सेंटर में कर देंगे। अब ब्लैक आउटलाइन पेन से ब्लैक मार्कर पेन से इसकी आउटलाइनिंग करेंगे। आउटलाइनिंग में ये वाला पोर्शन छोड़ देंगे, और यहाँ से स्टार्ट करेंगे। आउटलाइनिंग बहुत ही ध्यान से कर देंगे, वेव लाइन नहीं आनी चाहिए कहीं पर भी। आईज को पूरा ब्लैक कर देंगे।
और इसमें जितनी भी एक्स्ट्रा लाइन्स हैं, एक्स्ट्रा पेंसिल लाइन है, वो सब रब कर देंगे। इसमें हम क्रेयॉन्स कलर काम लेंगे, ये प्लास्टिक, इनको प्लास्टिक क्रेयॉन्स बोलते हैं, इनको प्लास्टिक क्रेयॉन्स बोलते हैं। फिल करेंगे, पहले हमने लाइट पिंक कलर लिया, लाइट पिंक कलर हमने इसकी ड्रेस में फिल करा, क्योंकि हेलो किटी का कलर, हेलो किटी नॉर्मली पिंक कलर की ड्रेस ही पहनती है। कलर बहुत ही छोटा छोटा स्मॉल स्मॉल करते हुए, स्मॉल स्मॉल गैप फिल करते हुए भरेंगे, फिल करेंगे। हमें नीचे कोई भी शीट नहीं दिखनी चाहिए। ओके, बाहर के हिस्से में भी लाइट पिंक कलर फिल करेंगे। कलर ध्यान रखें बाहर की तरफ नहीं निकले। और हमने डार्क पिंक कलर लिया, इसके दोनों हाथ के आस्तीनों में भरेंगे। अब इसके नीचे के पैर में फिल कर देंगे। रेड कलर इसके लिप्स में, नेल पॉलिश। अगर आपको लगता है कहीं कलर बाहर निकल गया है तो वहां पर इरेजर से रब कर दो।